सकते थे आप? चल ही नहीं पा रहा था मैं, ज्यादा 5 कदम से ज्यादा 10 कदम बस इतना चल पा रहा फिर था। भी वो स्लिप डिस्क बताई थी सिर्फ डिस्क बताई थी डॉक्टरों ने। MRI कराई थी उसमें। उन्होंने इलाज क्या बताया था? इलाज तो उन्होंने तो बस मेडिसिन वगैरह दे दी थी, एक्सरसाइज करने के लिए बोल दिया था। अच्छा अच्छा। कितने समय से थी ये? मेरे को ये जून 25 से प्रॉब्लम थी। अच्छा अच्छा। अब आप हमारे पास कितनी बार आए और आपको अब हमने जो ट्रीटमेंट किया है उससे कितना आराम है? मैं आपके यहाँ पे 10 सेशन किए हैं और मेरे को 80% आराम है पूरा। चलने में भी, जो बैक पेन था वो भी, और जो मेरे कुल्ले में पेन था वो भी।